कुत्ते ने काट खा लिया यार। इंजेक्शन वगैरह लगा लिया? इंजेक्शन वगैरह नहीं लगवा के आया। क्यों नहीं लगवाया? कुछ नहीं हो रहा है यार। पागल हो क्या यार, कुत्ता काटते तो इंजेक्शन लगवाती है। The next morning. ये नवीन, ये क्या कर रहे हो? ऐसे क्यों खा रहे हो? ये ब्रेड क्यों खा रही हो? क्यों खा रही हो? पागल हो क्या कर रहे हो? क्या हो गया तुमको?